एक कस्टमर का 8 चैनल का डीवीआर आया था। उसमें प्रॉब्लम कस्टमर ये बोल रहे थे कि उसमें बीप साउंड आ रहा था। डीवीआर ओपन करने के बाद उसमें मुझे मदरबोर्ड में थोड़ा वाटर डैमेज जैसा दिखा मुझे थोड़ा मदरबोर्ड में जला हुआ लगा। फिर मैंने आइसोप्रोपाइल से मैंने उसको साफ़ किया। साफ़ करने के बाद मैं डीवीआर चालू किया। चालू करने के बाद इसमें ना ही मुझे बीपिंग साउंड आई और ना ही हार्ड डिस्क जो डिटेक्शन इश्यू जो आ रहा था, जो कस्टमर बोल रहे थे कि हार्ड डिस्क डिटेक्शन इश्यू भी है। तो मैंने चेक किया तो अभी हार्ड डिस्क प्रॉपरली उसमें वर्क कर रहा था और उसमें रीड राइट हो रहा था। बाद में मैंने पैक करके उसको डीवीआर को 1 या 2 घंटे के लिए मैंने उसको एक रिकॉर्डिंग के लिए रखा था। तो मैंने रिकॉर्डिंग उसमें देखा तो पूरा प्रॉपरली रिकॉर्डिंग हो रहा था और कस्टमर का प्रॉब्लम जो था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका था।